ओके सर। अभी हम एक टच कनेक्टर निकालेंगे और इस टच कनेक्टर को हम किसी और मदरबोर्ड में लगाना है। सर के फिंगरप्रिंट काम नहीं कर रहा। 10 पिन है इसमें और ये 10 पिन के हमें किसी और में लगानी है। थोड़ा सा हम इसे सही से निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखो आराम से फ्रंट से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लोग बाग कहते हैं कनेक्टर नो, एडिटिंग कर देना एक नहीं यार उतनी ज़रूरत ना होती। तुम्हें वीडियो में अपने फ़ोन से। ठीक है जी, ये हमारा पिन है ये वाला। आराम से देखो इजीली निकल गया फ्रंट से। अगर आप जब प्रैक्टिस कर लोगे ना असेंबली मशीन तो कोई भी आप आराम से निकाल सकते हो, लगा सकते हो। आप पकड़ में नहीं, कोई से भी आराम से लगा सकते हो। बिल्कुल, बस प्रैक्टिस होनी चाहिए। देखो कहते हैं लोग फ्रंट से मारोगे तो हीट जल जाएगा, कुछ नहीं जलता यार। देखो मैं तुम्हें फिर से लगा के दिखाता हूँ। यहाँ पे रखा मैंने, मैं फ्रंट से ही मारूंगा असेंबली मशीन को, कोई दिक्कत नहीं है। चलो एक बस बिल्कुल लग गया, देखो फिट। ये देखो लग गया हमें। ऐसे ही आप डिस्प्ले कनेक्टर जैसे देखो मैं एक कनेक्टर भी निकाल सकता हूँ आराम से। हल्का सा पेस्ट लगाना है आप सबको ना हम देखेंगे गल गया आराम से।